गाइस वेलकम बैक इन अवर न्यू ब्लॉग गाइस। तो आज हम लोग जा रहे हैं, कहाँ पे जा रहे हैं वो बताओ। हमें भी नहीं पता, बस जा रहे हैं। बस ऐसे ही चले हम घूमने। मिलते हैं थोड़ी देर में गाइस, गाड़ी में चलते हैं गाइस। तो मिलते हैं वहाँ पे। ये ब्यूटीफुल मौसम और रोड ट्रिप। आ गई हमारी गाड़ी, चलो चलते हैं। चलो चलते हैं राइड पे। देखो बच्चे, जय खुशी।
गया था ट्रैवल करते करते और भूख भी लग गई थी, तो सोचा कुछ खा लिया जाए। यहाँ देखो कितना प्यारा व्यू है, यहाँ ये जंगल ही जंगल है। देखो हम कहीं बीच में रास्ते में रुके हैं, मुझे नहीं पता यहाँ का क्या नाम है, बट बहुत प्यारा जंगल है। ये देखिए, ये आ गई इतनी तेज़ बारिश, घर पहुंचने से पहले ही शुरू हो गई। बारिश और रोड ट्रिप, मज़ा आ गया। का दिन और ये रोड ट्रिप बहुत अच्छा था, और मुझे रोड ट्रिप्स करना बहुत पसंद है, स्पेशली इन मानसून और हैवी रेनफॉल हो रहा हो, और ये रोड ट्रिप मज़ा आ गया आज तो। आई होप कि आपको भी मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।